सारी साइड पे डाल, यहाँ पे तेल। हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे पास ये इंडस्ट्रोला हम लोग इसका करें इंजन ओवरऑल, ये हमने मसाल वगैरह बाहर निकाल ली है। अब इसकी नेक्स्ट वीडियो हम नेक्स्ट पार्ट में दिखाएंगे आपको। और ये जी हमने पिस्टन इसके निकाल दी हैं, ठीक है ना। ये रिंगे शिंगे इसकी ये